prepare careful and then कृपया ध्यान दीजिए, कुछ ही देर में हमारा विमान नीचे उतरेगा। कृपया अपनी सीट पर लौट जाएं और सुनिश्चित कर लें कि आपका सारा सामान ऊपर बने सामान कक्ष में ठीक से रखा है। कृपया अपनी सीट सीधी रखें, सीट बेल्ट बांध लें, ट्रे टेबल पर ड्रेस बनिए स्थान पर कर दें और फिर टी शर्ट खुले रखें। कृपया इस समय अपने मोबाइल फोन तथा अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग बंद कर दें। उत्तम सेवा और सत्कार के लिए एयर इंडिया आपके सुझावों का स्वागत करती है। ध्यान रखिए कि गोवा हवाई अड्डे में